वेलकम वेलकम वेलकम। प्यारे बच्चों, अभी आपने क्या देखा? देखा बच्चों आपने एक हेलीकॉप्टर कैसे कार्स को लेके जा रहा था। हाँ, आज का गेम यही है बच्चों। ये है हमारा पुल। इस पुल को पार करना है इन सभी गाड़ियों को, और ये हो सकता है सिर्फ और सिर्फ किससे? हमारे दमदार हेलीकॉप्टर से। हाँ, तुमने बिल्कुल सही सुना बच्चों। ये रहा हमारा वो दमदार हेलीकॉप्टर। तो चलो, हमारे हेलीकॉप्टर ने कार को उठा लिया है बच्चों। आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। वेरी गुड। तो देखा आपने, ये है हमारा पावरफुल हेलीकॉप्टर। यस, पहुंच गई। अब बारी है अगली कार की। देखा बच्चों, ये कार उससे भी बड़ी है। चलो चलो मेरे पावरफुल हेलीकॉप्टर। कितने आराम से ये गाड़ी को लेके जा रहा है। बहुत अच्छे। अब बारी है नेक्स्ट कार की। ये गेम सच में बहुत मजेदार लग रहा है मुझको तो, है ना बच्चों? बहुत अच्छे। मुझे तो बहुत मजा आ रहा है बच्चों। क्या आपको भी बहुत मजा आ रहा है इस गेम को देखने में? ये इसको भी उठा लिया। ऐसे ही आगे बढ़ते रहो। बारी है नेक्स्ट कार की। अरे वाह, शानदार। तुम तो बहुत काम के हो मेरे हेलीकॉप्टर। मुझे पता है इसे भी तुम आसानी से उठा लोगे। ये चलो चलो, पानी से बचा के। नेक्स्ट। अरे वाह, इस बार तो बाइक आ गई। और वाह, बाइक को कितनी आसानी से उठा लिया है। चलो मेरे शेर। नेक्स्ट। ये है हमारी पिंक वाली बाइक। हर बार की तरह इस बार भी हमारे हेलीकॉप्टर ने बाइक को आसानी से उठा लिया और अब पहुंचा दिया। अरे तुम कहाँ रह गई थी? चलो चलो चलो, सावधान, यहाँ पे पानी है। ये पहुंच गए। बाय बाय बच्चों।